हेलो गाइस, मैं आपकी सपना। और आप लोग कैसे हैं ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल मैं जा रही हूँ सिटी स्कैन का रिपोर्ट लाने के लिए, तो मैं चल दी हूँ गाड़ी पे बैठ के भैया के साथ। देख सकते हैं चेहरा मेरा काफ़ी पतला हो गया है, ठीक हो गया है, काफ़ी ज़्यादा बीच में ठीक हो गए थे। रिपोर्ट में देखते हैं क्या निकलता है, आप लोग बने रहिएगा मेरे साथ। और यहाँ पर देखिए हमारा रोड के पास कितना पानी लग जाता है। ये बलिया का रोड है जो कि विकास हो रहा है, लेकिन बहुत कुछ जो है कि नहीं हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं कितना रोड पे बीचों बीच पानी लगा रहा है। तो मेरा आवाज़ काफ़ी धीमे आ रहा होगा, तो प्लीज़ आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा, क्योंकि मेरा सेहत आजकल ठीक नहीं रहा है। तो देख सकते हैं बारिश भी पड़ी, कभी कभी होने लग रहा है, कभी कभी रुक जा रहा है। अभी हम लोग बारिश में ही थे, भैया बोला छुपने के लिए, बट बोले नहीं चलते जाओ, क्योंकि ये खुद रुक जाता है। तो ये देख सकते हैं हम लोग ओवर ब्रिज के पास आ गए हैं, जहाँ बस स्टैंड है। आपको दिखाते हैं कहाँ से ओवर ब्रिज के ऊपर से चढ़ा जाता है। तो ये हमारा बस स्टैंड आने वाला है, आप लोग देख सकते हैं बलिया बस स्टैंड। कितने लोग आए हैं क्योंकि आपको दिखाते हैं। ये देखिए ओवर ब्रिज है, इधर बस स्टैंड है। तो ओवर ब्रिज के ऊपर से अगर आप चढ़ के जाइएगा ना, तो एकदम जहाँ ब्रिज ख़त्म होता है वहीं से हॉस्पिटल शुरू होता है। तो ऊपर से जाने में ही आसान होता है। ये हनुमान जी का मंदिर, जो हम हमेशा स्कूल जाते समय से ही मतलब प्रणाम करते हैं उनको, महावीर जी को। देखिए हम आ गए हैं हॉस्पिटल। यहाँ पे मेरा 7 नंबर था, फिर भी भीड़ बहुत ज़्यादा हो गया था, लेकिन थोड़ी देर बाद मेरा नंबर आ गया था। ये डॉक्टर का नाम है जिनसे हमको दिखाना है, जो उसके सर्जन भी हैं एक, और पैथोलॉजिस्ट भी हैं। तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे सब लोग हमको घूर रहा था क्योंकि वीडियो बना रहे हैं, इसलिए हम पिछली बार नहीं बनाए थे, लेकिन इस बार आए तो सोचे आप लोग के लिए दिखा दें, क्योंकि अब तो आना नहीं है। भगवान करे दवा जो दिए हैं उसे ही ठीक हो जाए। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम खड़े होकर अपना पारी का इंतज़ार कर रहे थे, और हमारा पारी आ गया था। अब हम जा रहे थे दवा लेने के लिए। तो वहाँ से निकल के कुछ दूर चलेगा तो आपको दवा मिलेगा, वहाँ से डायरेक्ट दवा नहीं मिलता है। ये देख सकते हैं कितना गाड़ी भीड़ है ना, बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल में भीड़ था। तो यहाँ हम जल्दी जल्दी चल के आ रहे थे हॉस्पिटल। यहाँ पे एकदम पॉइंट पे ही सही सामने देख सकते हैं, यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगा हुआ था। इतना खचाखच दवा लेने में भी मेरा 10-12 नंबर लगा था। पीछे खड़े थे और अपना पारी का इंतज़ार करते हुए सबको वीडियो बना रहे थे। और पता नहीं क्यों सब अजीब तरह से देखते हैं वीडियो बनाने पे। पता नहीं वो कौन से लोग होते हैं जो ब्लॉग बनाते हैं, उनको कोई ध्यान नहीं देता है। सब लोग अजीब तरह से देखा, तो जैसे कि हम कोई जासूस वसूस हैं, इसलिए ख़राब भी लग रहा था। यहाँ पे देख सकते हैं कि 4 लाइन था, चारों में खचाखच भीड़ था, 2 महिला 2 पुरुष वाला। देख सकते हैं कि मैं अपना पारी का इंतज़ार करने के लिए छटपटाई थी, क्योंकि मुझे खड़ा होने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। देखते मेरा पारी कब आता है। फाइनली ये लास्ट दीदी खड़ी थी, इनके बाद मेरा पारी आने वाला था। तो लीजिए मेरा पारी आ गया है। हम जानबूझ के मोबाइल ढक दे रहे थे, क्योंकि वो लोग गुस्सा मत कर दे कि हम उन लोग का वीडियोज़ क्यों बना रहे हैं। तो देख सकते हैं कि अंदर दवाई दे रहे हैं, दवाई मेरा निकाला जा रहा है, और ये सब डॉक्टर लोग दवा खोज रहे हैं। और काफ़ी टाइम लगा था दवाई देने में, खोज के, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारा बीमारी का दवा होता होगा, तो दिक्कत होता होगा, इसलिए दवाई दे रहे हैं। अब आ गई हैं दीदी मेरा दवा लेके, और मेरा पर्ची भी दे दी हैं, और हम निकल गए हैं अब अल्ट्रासाउंड का जो कॉपी होता है उसको लेने के लिए। तो देखिए वहाँ से निकलने के बाद फिर इस हॉस्पिटल में आना पड़ता है, कुछ दूरी पे पड़ता है। तो ये पुराना, ये नया है, उधर पुराना था, उधर जगह कम था, ताकि इधर नया बना है कि और भी व्यवस्थाएं यहाँ पे दी गई हैं। तो मेरे भैया जी बाइक चलाते हुए आज असुविधा महसूस कर रहे थे, गुस्सा जा रहे थे। और जब तक बीमार रहो तब तक कम हम लोग के साथ बना रहेगा, जहाँ थोड़ा ठीक हो कि वो गाड़ी चलाएगा तो चिल्लाते रहेगा। तो हम आ गए थे यहाँ से रिपोर्ट लेने। यहाँ बोली कि आधा 1 घंटा समय है, बट हम बोले कि नहीं जाएंगे, खड़े रहेंगे, आप लोग जल्दी कराइए, क्योंकि कल ही का डेट था और उस पर से हम लेट आए थे, तो आप लोग टाइम दे रहे हैं। अब मेरा भैया भी डांट रहा था, तुमको बात करना नहीं आता है,
फिर हम गए हिम्मत बना के, क्योंकि हमको ये लोग से बड़ी डर लगता है। ठठहर के बोल देती हैं, लेकिन काफ़ी अच्छी थी लोग, कुछ नहीं बोल रही थी, अपने काम से काम रखी थी। देखिए इतना मन लगा के काम कर रही थी ये। और वो मैडम पर्ची काट रही थी, लाइन लगा रही थी, उनका भी काफ़ी ज़्यादा काम था और मैं खड़ी थी। पीछे वाली दीदी भी कुछ ज़्यादा ही ध्यान दे रही थी वीडियोज़ पे। देखिए हमारा रिपोर्ट मिल गया है और हम चले घर। अब तो दिखाते हैं आप लोग को रिपोर्ट अपना, हम देख सकते हैं। ये देखिए कितना भीड़ है, उसका संडे था तब भी भीड़ था, आज मंडे फिर भी भीड़ है। तो मैं अपना वीडियो को डालूँगी, वीडियो आप लोग को ये देखने को मिलेगा। तो ये देख सकते हैं आप, भैया गाड़ी खोज रहे थे, काफ़ी ज़्यादा भीड़ था, गाड़ी घुस गया था। ये गुस्सा कर रहा था कि क्यों खड़ी हो, एक साइड खड़ी हो जाओ। तो हम वीडियो बनाने के लिए तो घूम रहे थे, देख सकते हैं आप लोग। यही हमारा बलिया का ये जेंट्स हॉस्पिटल देख सकते हैं। लेडीज वाला तो बगल में है, गाड़ी के इंतजार करते हुए मुंह बना के खड़े हैं। काफ़ी सुविधा था, काफ़ी ज़्यादा सुविधा था। उधर खड़ा हो, क्या सीखी क्या नहीं सीखी, एकदम पगले बाड़ू, सोच बके बाड़ू, तरह के पगले बना दी। एकदम बोलते जाता तो बोलते जा रहा था, इन्हें उन्हें के वीडियो बनाओ तेरी फालतू, हॉस्पिटल में का दिक्कत बोकर वीडियो नहीं की बनावत। एकदम हमारा भैया कल चार्ज था, क्योंकि रिपोर्ट मिल गया था और ये फुरफुरा गया कि अब मेरा काम ख़त्म हो गया, हमें गई इलाज करा देनी, अब हमारी जिम्मेदारी उतर गई। और तब अपने आके दवाई ले ले बनू कोने, हाँ हम अपने आके दवाई ले लें, ठीक हो गई बनी। तो देखिए अब घर आ गए हैं, ज़्यादा वीडियो बनाने नहीं दे रहा था, घुसा रहा था रास्ते में, और तक गिर के कपार पर फोड़ लिया कि फिर चलिए तो देखा 15,000 रुपये तारा में। खूब किसी आता है, घर में आके सबको खोज रहे हैं हम। देख सकते हैं कि कभी कभी कैसे हम बेहोश हो जाते हैं, एकदम सुन पड़ जाता है, जैसे कि शरीर में जान ही नहीं है। इसे बार बार पता नहीं क्यों हो जा रहा है। तो आधा एक घंटे के बाद उठे हैं तो खाना मुझे ला के दिया गया, ठूस ठूस के खाने के लिए डांट के। तो आज तीज का नहाए खाए का था, तो 12-1 बज गया था, कुछ खाए नहीं थे, व्रत थे, तो लगे खाने। देखिए आप लोग, हम खाना खा रहे हैं, आप लोग भी खाए हैं कमेंट करके बताइएगा। और चैनल पे खाना खा लिया जाए। किनका आज तीज का नहाए खाए हैं, आप लोग देख सकते हैं कि हम नहा के हॉस्पिटल से आके टूट पड़े हैं खाना पे, क्योंकि कल का व्रत है, तो आज बिना लहसुन प्याज का खाना बना है। तो मेरे घर में कुछ लोगों को खाना ही नहीं खाया जा रहा था, लहसुन प्याज वाली हैं लोग। तो देख सकते हैं कि ये मेरे कुछ शॉर्ट्स के क्लिप्स हैं जो मैं डाले हैं। क्या दिक्कत है कि इसमें लोग को गांड में पन्नी घुस जा रहा है। ये लोग मुझे पागल साबित करने पे लगे हैं कि मैं पगला गई हूँ, बट मैं हूँ शेरनी। अभी कुछ दिन के लिए सुस्त पड़ी हूँ, फिर दहाड़ूंगी। तो यार देख सकते हैं मेरे शॉर्ट्स के कुछ क्लिप, आप लोग देख के बताइए कि इसमें क्या ऐसा करते हैं कि जो कि गलत है। यहाँ पे मेरी बुआ जी आई हैं, चाय का समय हो गया है तो इनको चाय दिया गया है। तो चाय पीने के बाद ऊपर आ गए थे तो देखे कि हमारे भौजाई जी पूरा मन लगा के खीर बना रही हैं, क्योंकि इनको खीर खाना था भूखने से पहले। यहाँ हमारी बहन जी सब्जी बनाई थी और मैं इधर बरबर कर रही थी, तो ये लोग हमको खेद रही थी, क्योंकि मैं खाली रोग सुना रही थी। ये लोग गुस्सा गई कि जाओ निमन बात करो, निमन सोचो। इसलिए मैं एंग्री मूड में आके नीचे चली गई थी और ये लोग खाना बना के हमको बुला के खिलाई कि आ जाओ आप खा लो। तो देख सकते हैं आप लोग, सब्जी लोग तरी वाला बना रही थी, बट हम कहे कि हमको कढ़ी ही खाना है। तो फिर हमारी बहनी हमारे खातिर कढ़ी बड़ी बनाई थी, क्योंकि भूखले के पहले ना बढ़िया खाना ना खाना तो आत्मा छुछुआ कर रह जाता है।
अब पारंग के दिन तो खाया ही नहीं जाता, इसलिए पारंग के एक दिन पहले खा लो। तो चलिए आज तो मैं वीडियो डाल रही हूँ और आज है तीज, इसलिए इतना बड़बड़ नहीं कर रही हूँ। अब हम लोग आज तीज में मेहंदी चंडी लगाएंगे, तो आपको कल दिखाएंगे तीज का वीडियो। हमारे इंतज़ार करिएगा कि सज धज के सबको दिखाएंगे कैसे लगे हैं हम लोग। यहाँ पे खीर बन चुका है। यहाँ पे ये कुछ और ही चावल का खीर बन रहा था। कौन चावल रहे हो? कौन चावल रहे? सावा के चावल का खीर बन रहा था। तो समय है मेरा खाना खाने का। तो यहाँ पे हमारी बहन ने बनाया था, तो हम निकाल के बैठ गए थे। रोटी सब्जी और कढ़ी, और बिना लहसुन प्याज का था, तो भंडारे वाली फीलिंग आ रही थी हमको, और काफ़ी इंजॉय करके हमने खाना खाया है। आप लोगों ने तीज में व्रत रखने से पहले क्या बना के खाया था? आपकी इच्छा होगा तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो हम भी अपनी टिप्पणी आपसे सार शेयर करते रहते हैं, इसलिए आप भी शेयर कर सकते हैं और आगे भी करते रहेंगे। तो चलिए खाने के बाद हम जा रहे थे नीचे। यहाँ पे बच्चों का कापी किताब सरियाएंगे, क्योंकि वो लोग को सुबह कल स्कूल जाना है, तो रूटीन बाय रूटीन पे सरियाना पड़ता है रोज़, तो वही कर रहे थे। तो आज का दिन बीत चुका है हमारा। आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद कि मेरा वीडियो आप लोग ने देखा, मुझे सपोर्ट किया, मुझे प्यार दिया। और प्लीज़ जल्दी से जल्दी मेरे वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आए, आप लोग सपोर्ट करिए। और यहाँ पर माता हमको सरगी बांट रही थी कि हम सोने से पहले कुछ खा के मुँह धो के सो जाएंगे व्रत में, क्योंकि हम भोर में उठ के नहीं खाते हैं, हम 12 बजे से पहले खा लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे पेड़ा और 2 केला दिया गया था, जो कि माँ दे रही थी सरगी। चलो मैं जा रही हूँ ऊपर। तो हम चले पेड़ा खाने। काफ़ी हमको पेड़ा पसंद है, अच्छा लग रहा था। तो सरगी है तो प्रसाद के रूप में ही, तो इसलिए हम प्रणाम करके खाने लगे। और 2 ठे केला भी खाए थे। रात के 11:30 बज रहा था। खाना खाने के बाद तो मन नहीं करता है, फिर भी खा के पानी पी रहे थे कि खाया जाता है तो खा लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हम काफ़ी एंजॉय किए, खाएँ। कौन कौन सरगी रात में खाते हैं, तीज व्रत रखते हैं, आप लोग ज़रूर बताइएगा। देख सकते हैं हम काफ़ी एंजॉय कर रहे थे और आराम आराम से खा रहे थे। वो खाने के बाद मम्मी ने और सारे मिठाई भी ला के दे दिया था, कि बोले ये भी खा लो। और मेरा हिम्मत नहीं हो रहा था, तो 12 बजे से 10 मिनट पहले हमने ये छेना खाया, उसके बाद ब्रश किया। और देखिए हम 12 बजे जगने तक के लिए क्या किए हैं, इतना भयानक रील बनाए हैं। तो आज का व्लॉग मेरा यहाँ ख़त्म होता है। और हेटर्स लोग हो चाहे लवर्स लोग हो, सबके लिए मेरा ये रील है। तो आप लोग देख के ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट और प्यार दें।